Hello students, my name is Nitish Chandra and I am lecturer in James Polytechnic College in Science and Humanities Department, Aurangabad, Bihar. So I am taking Applied Mathematics which have subject code of 1615301. I am taking lecture on Unit 1 and the topic name is Integration by Rational Function. This is part 1. This is first class of integration of rational function. This is lecture, total lecture number is 15. Okay. So now I am going to start the class with rational function, integration of rational function. So what is the rational function? What are the basics of rational function? Okay. So here we will cover three types in this topic. Type one. Okay. Type one is integration like px plus q upon ax square plus b dx. Okay, this type again we will cover in this type only. Px plus q, px plus q upon root under ax square plus b. Now after that we will cover integration of px plus q root under ax square plus b dx. Okay, where a and b is not equal to 0. In type 2 we will cover the question will be like this: 1 upon ax square plus bx plus c. Okay, next question will be 1 upon root under a square plus bx plus c, and in third root under ax square plus bx plus c. So there will be total 9 questions we will cover. Like in first type we will cover 3 questions, second type we will cover 2-3 questions, and third type we will cover 3 questions. Okay, in third type first type will be px plus q upon ax square plus bx plus c dx. Okay, integration. In second type is integration of px plus q upon root under ax square plus bx plus c dx, and in third we will see integration of px plus q root under ax square plus bx plus c dx. Okay, so step by step we will see questions. Okay, first question, first in first type one we will cover type 1. Type 1. Okay, question number 1. Okay, question number 1. First question is like integration of 3x plus 7 upon 9x square minus 16 dx. Okay, first we will change the base setting, like because if too much bright that will be not good. So
Okay, so the question is this one. Okay, this is the question. How we will solve it? So then we will break these things like solution. We will break this integration into two parts. Like the x part is like 3x upon 9x square minus 16 dx plus integration of 7 upon 9x square minus 16 dx. Okay, this is easy one. Now this is, we can make it as I either, this is your wish. अगर आप इसको डिवाइड कर दो भाग में बांटना चाहते हैं तो कर सकते हैं, नहीं तो ऐसे भी कर सकते हैं. इसीलिए I will become as I equal to 3 I 1 plus 7 I 2. ठीक है, अब हम इंडिविजुअली दोनों क्या करेंगे, दोनों को इंटीग्रेट करेंगे. ठीक है, जैसे I 1 क्या हो जाएगा, फर्स्ट I 1 क्या हो जाएगा, इंटीग्रेशन ऑफ x अपॉन 9x स्क्वायर माइनस 16 dx. ओके, सो इफ ये हमारा इंटीग्रेशन हो गया I 1, और इधर हम कर देते हैं I 2. इसको इंटीग्रेट कर देंगे. ठीक है, ये हो जाता है इंटीग्रेशन ऑफ 1 अपॉन 9x स्क्वायर माइनस 16. ओके, तो इसको इंटीग्रेट कैसे करेंगे, पुटिंग 9x स्क्वायर माइनस 16 इक्वल टू वाई. ओके, इसीलिए जब डिफ्रेंशिएटिंग बोथ साइड क्या हो जाएगा, 18x इक्वल टू डी वाई. ठीक है, तो एक्स डी एक्स क्या हो जाएगा, 1/18 डी वाई. ओके, ठीक है, तो I 1 क्या हो जाएगा, ये हमारा आ गया I 1 will become 1/18 इंटीग्रेशन ऑफ 1/y dy. ठीक है, इसीलिए I 1 क्या हो जाएगा, 1/18 log y. ठीक, प्लस c. इसीलिए पुटिंग वैल्यू ऑफ y. इन I 1 क्या हो जाएगा, फिर वो 1/18 log ऑफ, यहाँ क्या है, क्या था, 9x स्क्वायर माइनस 16. ओके, प्लस सी. ये फर्स्ट पार्ट का आ गया हमारा. ठीक है, बहुत इजी है ये फर्स्ट पार्ट. इसको मैंने क्या किया, मार्क कर लिया I 1. अब I 2 निकालेंगे. I 2 निकालने के लिए हम क्या करेंगे, देखो I 2 निकालने के लिए बहुत इजी है ये. हमने क्या करना है कि हमने फॉर्म पढ़ा है स्पेशल इंटीग्रल, 1/1 एक्स स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर. तो इस फॉर्म में लेते आना है. तो I 2 क्या हो गया, I 2 इक्वल टू इंटीग्रेशन 1/9. अब मैं क्या करूँगा, 1/9 को कॉमन कर दिया हूँ. 1/9 इंटीग्रेशन 1/x² माइनस 16/9 dx.
ओके, तो आई टू क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला क्या होता है, तो 1/9, अब इसको परफेक्ट स्क्वायर बना लेंगे, एक तो स्क्वायर ही है, एक एक्स स्क्वायर माइनस 4/3 का होल स्क्वायर dx, इसीलिए आई टू क्या बन जाएगा, 1/9, इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है 1/2a log x माइनस a इन बाई एक्स प्लस a, ठीक है, इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है, तो हम इस फॉर्मूला में पुट करेंगे 1/2 इंटू ओके, इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा, 1/2 इंटू ए, ए क्या है यहाँ 4/3, 2 इंटू 4/3 लॉग ऑफ एक्स माइनस ए क्या है, एक्स माइनस 4/3 अपॉन एक्स प्लस 4/3, ठीक है, प्लस सी, ओके, तो ये हमारा आ जाएगा इंटीग्रेशन, ओके। नाउ फिर हम लोग क्या देखते हैं कि आई टू क्या बन जाएगा, अब आई टू को सॉल्व करो, आई टू इक्वल टू सिंप्लीफाई करने के बाद क्या आ जाएगा, जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आ जाएगा 1/24 log 3x माइनस 4 अपॉन 3x प्लस 4 प्लस सी। अब क्या करना है हम लोगों, दोनों को ऐड कर देना है, दोनों इंटीग्रेशन को, ठीक है, इजी है बहुत, नाउ आई इक्वल टू क्या था, I1 प्लस I2, तो क्या बन जाएगा 1/18 log 9x स्क्वायर माइनस 16 प्लस, ओके, प्लस ये क्या है 1/24 log 3x माइनस 4 अपॉन 3x प्लस 4, ओके, प्लस सी, सिलाई की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये हमारा आंसर हो गया, ओके, ये हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया, तो दिस विल बी द आंसर, ठीक है, तो ये बहुत इजी है। अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 2, इसी का क्वेश्चन नंबर 2 देखेंगे, टाइप 1 का क्वेश्चन नंबर 2, ओके, सो कंफ्यूजन नहीं होना है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, क्वेश्चन नंबर टू क्या होता है, क्वेश्चन नंबर 2 क्या था, इसमें रूट लगा हुआ रहेगा, जैसे i इक्वल टू 4x प्लस 5 अपॉन रूट अंडर 49 माइनस 36x स्क्वायर। अगर इस टाइप का क्वेश्चन दिया हुआ रहेगा तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो इसको देखिए कैसे सॉल्व करेंगे,
इसको कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, तो आई इक्वल टू फोर एक्स, इसको इसी तरह करेंगे, दो पार्ट में बांट देंगे, एक्स अपॉन रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर डी एक्स प्लस 5 इंटीग्रेशन ऑफ 1 अपॉन रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर डी एक्स। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, ये इसको हम I1 मान लेंगे, I1, और इसको हम क्या मानेंगे I2, सेम प्रोसेस करेंगे इसके लिए भी। ठीक है, तो I इक्वल टू I1 प्लस I2। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, I1 निकालेंगे, I1 इक्वल टू, I1 की क्या है, इंटीग्रेशन ऑफ, यहाँ क्या हो जाएगा, 4 I1 और 5 I2, यहाँ पर 1/18 तो था बट हमने मल्टीप्लाई नहीं किया, देखो यहाँ क्या था स्टार्टिंग क्वेश्चन में, यहाँ 3 I1 और 7 I2 है, तो यहाँ पर 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, है कि नहीं, I1 I2 में हमने मल्टीप्लाई नहीं किया, 3 7, ओके, तो 3/18 और 7/24, इसको सिंप्लीफाई करने के बाद जो भी आएगा आंसर हो जाएगा। ओके, यहाँ पर 4 4x और 5 है, ठीक है, तो 4 I1 की वैल्यू क्या है, इंटीग्रेशन ऑफ x अपॉन 4, यहाँ लगा दो 4 और क्या, रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर डी एक्स। ठीक है, तो हम इसको सॉल्व करेंगे, क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, आई वन इक्वल टू, आई वन इक्वल टू 4 यहाँ पर क्या करेंगे, लेट y इक्वल टू रूट अंडर 49 और माइनस 36 एक्स स्क्वायर, तो dy क्या हो जाएगा हमारा, सो व्हाट विल बी डू नाउ, dy विल बी x अपॉन रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर डी एक्स। ओके, सो दस दस द इंटीग्रेशन विल बिकम I1 इक्वल टू 1/36। ठीक है, 36 एक्स यहाँ हो जाएगा, माइनस 36 तो जो जाएगा। ओके, सो नाउ वी द इंटीग्रेशन विल बिकम एज -1/36 इंटीग्रेशन ऑफ 1 इंटू डी वाई, इसीलिए सो फाइनल इंटीग्रेशन विल बी I1 इक्वल टू -1/36 वाई प्लस सी, सो आई विल बिकम एज आई वन विल बिकम -1/36, वाट इज द वैल्यू ऑफ y, रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर प्लस सी। ओके, दिस विल बी द I1। Now we will go to I2. What will be the I2? I2 will become
I2 is integration of 1 upon root under 49 minus 36 x square dx. तो हम लोगों ने पहले भी देखा है इसकी इसका इंटीग्रेशन स्पेशल इंटीग्रल इंटीग्रेशन के अंतर्गत आ जाता है. तो हम लोग इसको क्या करेंगे, इसको ए स्क्वायर और इसको एक्स स्क्वायर के फॉर्म में, इसको किस फॉर्म में बनाएंगे, ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर. तो ये कांस्टेंट को हम लोग डिवाइड कर देंगे. कैसे देखिए, तो हम लोग इसको सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वन अपॉन रूट अंडर 36 कॉमन ले लेंगे, ठीक है. तो 49 बाई 36 माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ओके डी एक्स. सो द इंटीग्रेशन विल बिकम एज आई टू विल बिकम एज 1 बाई 6 इंटीग्रेशन 1 अपॉन 7/6 का होल स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर रूट डी एक्स, ओके. अब ये हम देखते हैं कि किस फॉर्म में आ गया, ये स्पेशल इंटीग्रेशन के फॉर्म में आ गया. तो ये बन जाएगा, तो इसका क्या होता है, 1 अपॉन रूट अंडर ए स्क्वायर माइनस एक्स स्क्वायर का क्या होता है, डायरेक्ट साइन इनवर्स ऑफ एक्स बाई ए प्लस सी इंटीग्रेशन, ओके. तो आप लोग देख लीजिएगा ये, ओके. तो आई टू विल बिकम एज 1/6 साइन इनवर्स ऑफ एक्स अपॉन 7/6, ओके. ए की वैल्यू डाल दी हमने, फिर प्लस सी. सो दिस इज वैल्यू ऑफ आई टू. नाउ व्हाट वी हैव टू डू, इज आई इक्वल टू आई वन प्लस आई टू था, आई इक्वल टू 4i1 प्लस 5i2. तो I इक्वल टू 4 इंटू आई वन की वैल्यू क्या थी, 1 की वैल्यू आई थी हमारी 1/36 माइनस ऑफ 1/36 रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर प्लस सी वन प्लस आई टू की 5 इंटू आई टू की वैल्यू क्या आई है, 1/6 साइन इनवर्स 6x/7, 6x/7, ओके प्लस सी. सो दिस विल बी द, सो आई विल बिकम फाइनली आई विल बिकम एज -1/9 रूट अंडर 49 माइनस 36 एक्स स्क्वायर प्लस 5/6 साइन इनवर्स ऑफ 6x/7 प्लस सी. दिस विल बी द फाइनल आंसर, ओके. दिस विल बी द फाइनल आंसर, ओके. सो फॉर टुडे दिस इज ओवर. नेक्स्ट क्लास आई विल टेक सम मोर एग्जाम्पल फ्रॉम टाइप 1 एंड I will cover type 2 also, okay? So thank you so much.